यार हमने बात करना क्यों छोड़ दी। हम तो रोज एक दूसरे को अपने दिन के बारे में बताते थे ना। फिर अचानक इतने दूर दूर क्यों हो गए। एक वक्त में तो हम कितने अच्छे दोस्त कहलाते थे ना। हमारी बातें जो कभी खत्म होने का नाम नहीं लेती थी अब शुरू भी नहीं होती, और ये सोच के थोड़ा अजीब लगता है। कभी कभी एकदम ही याद आ जाती है अपने पुराने दिनों की। पर ठीक है, लाइफ गोज ऑन और मिलना बिछड़ना तो चलता रहता है। पर पता है, मुझे सच में लगा था कि हम हमेशा टच में रहेंगे। पर कहते हैं ना, जो सोचते हैं वो होता नहीं है। सोचा था मेरा 40th 50th बर्थडे भी तेरे साथ मनाना होगा, पर अब हम सिर्फ कहने के दोस्त रह गए हैं। हकीकत में तो कुछ भी नहीं है।